भेड़िए एनिमल्स के किंगडम के खतरनाक और आइकॉनिक शिकारी हैं, जिसे ना तो पालतू बनाया जा सकता है और ना ही इन्हें सर्कस के लिए ट्रेंड किया जा सकता है, क्योंकि भेड़िए गुलामी कबूल नहीं करते और किसी भी वक्त इनके अंदर के शिकारी जाग जाता है, जिसकी वजह से ये इंसानों पर हमला कर देते हैं। इस तस्वीर को गौर से देखें, जिसमें भेड़ियों का झुंड 5 पार्ट में डिवाइड है, जिसमें सबसे आगे बूढ़े और बीमार भेड़िए हैं। अगर झुंड पर हमला हो तो सबसे पहले इनकी जान जाए। सेकंड और फोर्थ पार्ट में खतरनाक और अडल्ट भेड़िए हैं, जो थर्ड पार्ट में चल रही फीमेल और बच्चों की हिफाजत करते हैं, और सबसे आखिर में इस झुंड का लीडर होता है, जो पूरे झुंड की निगरानी और हिफाजत करता है।